एक आदमी अपनी बाइक चला रहा था जब उसने रास्ते में एक पिल्ले को देखा। वह तुरंत रुक गया और उसे देखने गया। पिल्ला डर नहीं रहा था और आदमी के पास आते ही उसका स्पर्श पसंद करने लगा। जब आदमी ने हाथ उसके मुंह में डाला तब भी उसने काटा नहीं। ये देखकर कि वो एक आवारा लेकिन शांत पिल्ला है, आदमी ने उसे घर ले जाने का फैसला किया। उसने पिल्ले को एक डिब्बे में रखा और उसे बाइक की पिछली सीट से बांध दिया। सबसे पहले वह उसे डॉक्टर के पास लेकर गया, फिर उसे घर ले जाकर खाना खिलाया। पिल्ला जल्दी ही नए माहौल में ढल गया, यहाँ तक कि आदमी के जूते के फीते से खेलने लगा। आदमी का दूसरा कुत्ता नए मेहमान को देखकर उत्सुक हो गया और दोस्ती करने लगे। जल्द ही दोनों कुत्ते साथ खेलने लगे और अच्छे दोस्त बन गए। उस दिन से आदमी ने दोनों प्यारे कुत्तों की देखभाल को अपना प्यार भरा काम बना लिया। वह उनके साथ खेलता, प्यार करता और समय बिताता। पिल्ला धीरे धीरे मजबूत और स्वस्थ हुआ, उसकी सफेद चमकदार फर खिलने लगी। अब वो अपने नए मालिक के प्यार और सुरक्षा में खुश